अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमराद फेफड़ा का सिलसिला जारी है और इस सिलसिले का एक मर्ज़ है काली खांसी। बड़ा पेचीदा किस्म का मर्ज़ है और जब काली खांसी लग जाती है तो जल्दी जान नहीं छोड़ती। तो आज हम इस पे खुल के डिस्कस करेंगे। इसका इलाज, इलामात, ग़िज़ाई चार्ट, एहतियाती तदाबीर वगैरह क्या क्या हैं। वो दोस्त जिन्होंने रब्बानी दवाखाना चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे और आप उससे मुस्तफ़ीद होते रहें। काली खांसी जो है ये मर्ज़ अक्सर 2 से 8 साल के बच्चों को ज़्यादा होता है। जिसको एक मरतबा हो जाए इसे दोबारा नहीं होता। सांस की नालियों में बलगम जो है वो गाढ़ी होकर चिमट जाती है जिससे शदीद खांसी आती है। क्योंकि फेफड़े उन्हें बाहर निकालने के लिए ही बार बार अमल दोहराते हैं, वो बाहर निकलती नहीं, जिससे खांसी दौरे की शक्ल इख्तियार कर लेती है। खांसी का दौरा पड़ने से पहले गले में सुरसराहट या खराश महसूस होती है, फिर खांसी आती है। नज़ला के साथ हल्का हल्का बुखार भी हो जाता है। मरीज़ खांसते खांसते बेसुध नढाल हो जाता है। चेहरा सुर्ख नीलगूं, आंखें उभरी हुई, कभी बोलो बराज भी ख़ता हो जाता है। यानी कि खांसी की शिद्दत इस कदर शदीद होती है, कभी पेशाब निकल जाता है और कभी पखाना भी बाज़ मरीज़ों का निकल जाता है। शिद्दत मर्ज़ में नाक या कान से खून भी निकल सकता है। अंदर की तरफ सांस खींचने से सीटी की सी आवाज़ आती है। अक्सर क्या हो जाती है जिसमें लेसदार रतूबत होती है। खांसी रुकने पर मरीज़ सेहतमंद मालूम होता है। दिन की निस्बत रात को ये ज़्यादा तकलीफ़ देती है। तो मोहतरम, इब्तदाई मराहल में खांसी की तशख़ीस मुश्किल है। क्यों कि सिर्फ ज़ाहरी बुखार और हल्की खुश्क खांसी होती है, नाक से पानी बहता है तो बंदा महसूस करता है कि ये आम सी खांसी है तो ये जल्दी ठीक हो जाएगी। सर दर्द और आँखों पर सोजिश हो जाती है। दूसरे दौरे में खांसी शदीद और तेज़ हो जाती है। खांसते वक्त अंदर की तरफ होप की आवाज़ आती है, इसलिए इसको होपिंग कफ भी कहते हैं। फिर मरीज़ को लगातार खांसी के दौरे पड़ते हैं। सांस रुक रुक कर आती है। बाद दफ़ा मरीज़ के जिस्म में ऑक्सीजन की मकदार कम हो जाती है जिससे सांस लेने में दुश्वारी होती है। मरीज़ बेहोश होकर गिर पड़ता है। ज़बान ज़ख्मी हो जाती है बाज़ का और जिल्द का रंग नीला और स्याही माइल हो जाता है। अगर ये रतूबत हल्क में दाखिल होकर जमा हो जाए तो मरीज़ को निमोनिया की शिकायत भी हो सकती है। मरीज़ जब ठीक होना शुरू होता है इसको भूख महसूस होती है। मरीज़ को काहली और सुस्ती छा जाती है। उज़लात जिस्म ढीले पड़ जाते हैं। मरीज़ को बेख्वाबी होती है। खांसी की शिद्दत कम हो जाती है। तंदुरुस्त होने के बाद मरीज़ को फ़ौरन दिमागी और जिस्मानी काम नहीं करना चाहिए बल्कि हल्की ग़िज़ा लेनी चाहिए। अब आती है मरीज़ के इस मर्ज़ में गिरफ़्तार होने के असबाब क्या हैं। उसमें सर्द खुश्क अशिया का इस्तेमाल है, सर्द किस्म की आबो हवा है या जरासीमी हमला है। तो ये खुश्की और सर्दी का मर्ज़ है। फेफड़ों के अंदर, जिस्म के अंदर इंतहाई खुश्की से बलगम गाढ़ी होकर चिमट जाती है। ठीक है, तो इसका इलाज जो है वो आसानी के साथ है। सुर्ख मिर्च तवे पर जला लें, ठीक है, साबुत मिर्ची तवे पर रख लें और ये जब जल कर राख हो जाए तो इसमें शहद मिला के बच्चे को बार बार चटाएं तो इंशाल्लाह ये जल्दी ठीक होगा। या जो मैंने आपको पहले एक नुस्खा बताया लौंग, दालचीनी और जलवती वाला, थोड़ा थोड़ा आप वो भी दे सकते हैं, लेकिन कोशिश ये करें कि सुर्ख मिर्च साबुत ही तवे पर रख कर जला लें और शहद इसमें डालें और ये इसको पिलाते रहें। इससे मरीज़ बहुत जल्द इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। और ग़िज़ाई चार्ट नंबर 5 ही रखें और ग़िज़ाई चार्ट नंबर 4 के अंदर जो गोश्त हैं उनकी यखनियाँ बना के पिलाएँ, अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर, ज़ीरा वगैरह डाल के, हल्दी डाल के। और शेड्यूल यही रखें, ग़िज़ा जो है वो लिक्विड दें, यानी कि कहवा की सूरत में और यखनी की सूरत में। ठोस ग़िज़ा कम दें और मरीज़ को सर्दी से बचा के रखें ताकि वो जल्द सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना हो सके। अल्लाह हाफ़िज़।